Good morning, students. Today we are going to start our second chapter, Freedom, from our book 2, Political Theory. Well, students, in this book we are going to start with the topic, the ideals of freedom. Do you know what are the ideals of freedom? One of the greatest emancipator of the 20th century, Nelson Mandela, in his personal autobiography, Long Walk to Freedom, talks about his personal struggle against the white apartheid regime of South Africa. He mentioned about the hardships, brutalities, and oppression which the blacks had to suffer in their own country. Citizens were discriminated on the basis of their race. The long struggle by Mandela and his colleagues to remove the obstacles to the freedom of South African people was the long walk to freedom. Mandela spent 28 years in solitary imprisonment. He did this only for the prevention of the ideal of freedom. Like Mandela, Aung San Suu Kyi is another source of inspiration. She is the popular leader of Myanmar struggle for democracy. She is under house arrest and does not leave her country for the fear that her countrymen would be denied freedom if she leaves them. She sees her freedom as connected to the freedom of her people. Her book of essays bears the title, Freedom from Fear. She says, "For me, real freedom is freedom from fear, and unless you can live free from fear, you cannot live a dignified human life." What is freedom? Definition says an individual could be considered free if he or she is not subject to external control and is able to make independent decisions and act in independent way. Another way we can also say that absence of constraints is known as freedom, but absence of constraint is one dimension. Freedom is about expanding the ability of the people to freely express themselves and develop their potential, creativity, and capabilities. These are also developed. Now, many writers have given different definitions and meanings to freedom. Here are some of them I'm going to share with you. The first one is social freedom. According to Locke, he said that where there is no law, there is no freedom. So according to him, social freedom is that signifies freedom of an individual against others who are not free to act as a hindrance in the enjoyment of the freedom. The second one is freedom of choice. It's according to Hume, it means that individual have various alternatives, various choices, and he has to choose the best one. The third one is freedom, free action as freedom. Here, the individuals are free to act for their actions without being under any influence of others. This definition is given by J.S. Mill. The next, Lasky. Lasky given this definition under the heading Freedom of Personality Development. He said freedom in this sense refers to self-realization or personality development. A person is free to develop his personality to his fullest. But an individual cannot expect that there should be no restriction. Hence, it becomes important for us to understand which constraints are acceptable and which are not. Students, here arises an
इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, व्हाई डू वी नीड कंस्ट्रेंट्स, हमें कंस्ट्रेंट्स की ज़रूरत क्यों है? कंस्ट्रेंट्स क्या हैं बेटा? कंस्ट्रेंट्स हैं रुकावट, हमें किसी काम को करने से रोकना ताकि हम कोई गलत स्टेप जो है वो ना उठाएं। तो कहते हैं कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा असेंशियल हैं टू एंजॉय आवर फ्रीडम। अ पर्सन कैन नॉट लिव वेयर देयर इज़ नो कंस्ट्रेंट्स, जहाँ कोई रुकावट नहीं है वहाँ रहना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। कंस्ट्रेंट्स हेल्प टू प्रिवेंट एनिक एंड क्योस, सबसे बड़ी बात है कि कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो हमारे पूरे एरियाज़ में क्योस करने से बचाते हैं। We need some legal and political restraints, रोकना stop करना, to stop forceful imposition of one's views on others. It is even required to protect our freedom. हमारी freedom को बचाने के लिए भी constraints बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, नहीं तो क्या होगा? कोई भी अपने मतलब के लिए हमें हमारे घर में कोई चोरी कर रहा है, कोई डकैती कर रहा है, कोई हमारी मार कुटाई कर रहा है, ठीक है, इफ़ कंस्ट्रेंट्स आर नॉट देयर, लॉ ऑर्डर अगर नहीं है तो हम उस चीज़ से बच नहीं सकते। टू डेवलप रिस्पेक्ट फॉर व्यूज़ एंड बिलीव्स ऑफ अदर्स, तभी हम एक दूसरे की बिलीव्स को पसंद करेंगे, उनको रिस्पेक्ट करेंगे, तभी हम एक अच्छी सोसाइटी जो है उसकी क्रिएशन कर सकते हैं। कंस्ट्रेंट्स आर रिक्वायर्ड टू कंट्रोल वायलेंस एंड सेटल डिस्प्यूट्स, डिस्प्यूट्स भी हम लॉ एंड ऑर्डर के ज़रिए ही स्टॉप कर सकते हैं ना बच्चे। सो डिफरेंस मे एग्जिस्ट बिटवीन पीपल रिगार्डिंग देयर आइडियल्स एंड ओपिनियंस, दे मे हैव कन्फ्लिक्टिंग एम्बिशंस। यहाँ पर हमारे पास एक और बहुत इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल आता है, दैट इज़ हार्म प्रिंसिपल, दैट इज़ गिवन बाय जॉन स्टुअर्ट मिल। फॉर एक्सरसाइजिंग कंस्ट्रेंट्स, जी एस मिल, अ पोलिटिकल थिंकर एंड एन एक्टिविस्ट इन द 19th सेंचुरी ब्रिटेन, इन हिज एसे ऑन लिबर्टी प्रेजेंटेड अ हार्म प्रिंसिपल, ही गेव अस अ वेरी इम्पॉर्टेंट हार्म प्रिंसिपल। मिल रिप्रोड्यूस टू टाइप्स ऑफ एक्शंस ऑफ एन इंडिविजुअल, इसमें उसने दो तरह के एक्शंस जो हैं वो हमें बताए हैं। पहला क्या है? सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन। दूसरा क्या है? अदर रिगार्डिंग एक्शन। सेल्फ रिगार्डिंग एंड अदर रिगार्डिंग, सेल्फ रिगार्डिंग आर एक्शंस वेयर एन इंडिविजुअल सफर्स फॉर हिज एक्शन, एंड अदर रिगार्डिंग एक्शन रिलेट्स टू दोज एक्शंस विच हैव कॉन्सिक्वेंसेज फॉर अदर्स, दूसरों के लिए उसके परिणाम आते हैं। अकॉर्डिंग टू मिल, अ स्टेट हैज़ नो राइट टू इंटरफेयर इन सेल्फ रिगार्डिंग एक्शंस ऑफ एन इंडिविजुअल, हाउएवर इन अदर्स रिगार्डिंग एक्शन विच मे हार्म अदर्स, द स्टेट कैन कंस्ट्रेंट अ पर्सन फ्रॉम एक्टिंग इन अ वे दैट कॉज हार्म टू समवन एल्स। मतलब यहाँ पर स्टेट की इंटरफेरेंस है, और अगर कोई किसी को हार्म करता है, किसी को कोई नुकसान पहुँचाता है, तो स्टेट जो है वो अपना इसमें रोल प्ले कर सकती है और किसी भी तरह की प्रॉब्लम किसी को क्रिएट होने से जो है वो बचाई जा सकती है। नेक्स्ट अ वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी इम्पॉर्टेंट टॉपिक इज़ नेगेटिव एंड पॉजिटिव लिबर्टी। सो इफ वी टॉक अबाउट नेगेटिव लिबर्टी, व्हाट डज इट मीन? द कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव लिबर्टी सेज दैट देयर इज़ एब्सेंस ऑफ कंस्ट्रेंट्स, कोई कंस्ट्रेंट नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। इट इज़ नेसेसरी फॉर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट ऑफ एन इंडिविजुअल। इट रिगार्ड स्टेट एज अ नेसेसरी ईवल, कोई ज़रूरत नहीं है इसके अकॉर्डिंग स्टेट की, स्टेट को कोई लॉ कोई ऑर्डर बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। किसी भी तरह का स्टेट जो है, द गवर्नमेंट विच गवर्न्स द लीस्ट इज़ द बेस्ट अकॉर्डिंग टू नेगेटिव लिबर्टी, वो गवर्नमेंट जो सबसे कम जो है गवर्न करती है वही बेस्ट गवर्नमेंट जो है वो मानी जाती है, ठीक है। बट इन कंट्रास्ट अगर हम पॉजिटिव लिबर्टी की बात करते हैं, तो पॉजिटिव लिबर्टी क्या है? दैट प्रोपोनेट्स ऑफ एब्सोल्यूट फ्रीडम
as advocate by negative liberty would lead to anarchy and chaos in society, it would act as a hindrance in enjoyment of freedom by others. यहाँ पर क्या है, कहते कि दूसरों की फ्रीडम जो है वो ख़त्म हो जाती है अगर हम सिर्फ नेगेटिव लिबर्टी की बात करते हैं. तो पॉजिटिव लिबर्टी जो है वहाँ पर ये कह रहे हैं कि एब्सेंस ऑफ रिस्ट्रेंट्स, रुकावटें जो हैं उनको, मतलब नॉट मियरली एब्सेंस कि सिर्फ रुकावटें जो हैं, हमने नेगेटिव में कहा है ना कि एब्सेंस होनी चाहिए, कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए, ये कहते नहीं, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए. स्टेट जो है वो एक नेसेसरी इवल नहीं है, इस ये एक पॉजिटिव इंस्टीट्यूशन है जो कि लोगों की वेलफेयर के लिए काम करता है. ठीक है, राइट्स आर नेसेसरी फॉर लिबर्टी, राइट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं हमें. ठीक है, स्टेट क्रिएट्स कंडीशंस कंड्यूसिव फॉर द इंजॉयमेंट ऑफ लिबर्टी. स्टेट ऐसी सिचुएशंस जो हैं वो स्टेट को देनी चाहिए ताकि हम अपनी जो लिबर्टी है उसको फुली इंजॉय कर सके. तो यहाँ पर इन दिस स्लाइड यू कैन सी द डिफरेंस बिटवीन नेगेटिव एंड पॉजिटिव लिबर्टी. सो नेगेटिव लिबर्टी, नो एक्सटर्नल अथॉरिटी कैन इंटरफेयर. ठीक है, कोई एक्सटर्नल अथॉरिटी, कोई स्टेट, कोई बड़ा कोई लीडर, कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता. इंडिविजुअल जो है वो पूरी तरह से फ्री है अपने कोई भी काम करने के लिए. पॉजिटिव लिबर्टी में क्या है कि यहाँ पर है सम कंस्ट्रेंट्स मेड बाय द सोसाइटी एंड द गवर्नमेंट. कुछ ऐसे कंस्ट्रेंट, कुछ ऐसी रोक जिससे दूसरे लोगों को डर बना रहे कि अगर हम कोई गलत काम करेंगे तो हमें कोई भी लॉ एंड ऑर्डर की तरफ से कोई भी पनिशमेंट जो है वो मिल सकती है. नॉट कंसर्न विद द कंडीशन ऑफ सोसाइटी, नेगेटिव लिबर्टी. बट ये जो है पॉजिटिव लिबर्टी, इट इज़ कंसर्न विद द इनेबलिंग कंडीशंस ऑफ द सोसाइटी. मतलब कि हम लोग क्या कर रहे हैं उस चीज़ का इम्पैक्ट जो है, इफ़ेक्ट जो है वो सोसाइटी पर प्रॉपर पड़ रहा है. नेगेटिव लिबर्टी में क्या है, कहते फ्रीडम फ्रॉम, फ्रीडम फ्रॉम कंस्ट्रेंट्स, कोई रुकावट नहीं, जो जी में आए वो करो. पर ये क्या है, फ्रीडम टू, ये आइडिया किस चीज़ को एक्सप्लेन करती है पॉजिटिव लिबर्टी, फ्रीडम टू. फ्रीडम टू का मतलब है कि गवर्नमेंट हमें आज़ादी दिलवाती है गलत चीज़ों से. ठीक है, देन एरियाज कम्स इन पर्सनल डोमेन ऑफ द इंडिविजुअल. हमारे अंडर हैं, हमने जो काम करना है वो हम, हमारी अपनी सोच है, सोसाइटी का इससे कोई लेना देना नहीं है. पर पॉजिटिव लिबर्टी में एरियाज जो हैं वो सोशल डोमेन में आते हैं. सोशल डोमेन का मतलब कि हम सोसाइटी के बारे में पहले सोचते हैं. क्लियर. फिर आता है बेटा हमारे पास फिफ्थ पॉइंट, मोर नेगेटिव लिबर्टी लीड्स टू मोर फ्रीडम. ये कहते हैं कि जितनी ज़्यादा हमारे पास नेगेटिव लिबर्टी होगी उतना ही हमारे पास ज़्यादा फ्रीडम होगी. पर पॉजिटिव लिबर्टी की क्या कहना है, दैट मोर पॉजिटिव लिबर्टी चेक्स एक्सेस ऑफ फ्रीडम टू एन इंडिविजुअल. कहीं किसी को ज़्यादा फ्रीडम तो नहीं मिल रहा, कहीं कोई अपनी फ्रीडम का गलत यूज़ तो नहीं कर रहा. तो ये सब चीज़ें जो हैं वो किस में आती हैं, पॉजिटिव लिबर्टी में. नेक्स्ट पॉइंट हम इसमें दे सकते हैं बेटा, दैट स्टेट इज़ अ नेसेसरी इवल, नेगेटिव कंसेप्ट में. और पॉजिटिव में क्या आ जाएगा, दैट स्टेट इज़ अ पॉजिटिव इंस्टीट्यूशन, कोई इवल नहीं है ये. देन दे बिलीव्ड, जो नेगेटिव कॉन्सेप्ट के मतलब एडवोकेट्स हैं, दे बिलीव दैट स्टेट शुड परफॉर्म ओनली टू फंक्शंस. उनका मानना है सिर्फ दो फंक्शंस की स्टेट को जो है वो करने चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना चाहिए एंड डिफेंस अगेंस्ट एक्सटर्नल अग्रेशन. जबकि पॉजिटिव कॉन्सेप्ट क्या है इसका, दे बिलीव दैट स्टेट वर्क्स फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल. ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके स्टेट को लोगों के वेलफेयर के लिए काम करना चाहिए एंड इज़ द लास्ट गारंटी ऑफ इंजॉइंग फ्रीडम. जो लोग हैं वो अपने ही होने चाहिए, सबसे बड़ा जो अपर हैंड है वो स्टेट का होना चाहिए. जो मेन एडवोकेट्स हैं नेगेटिव लिबर्टी के वो हैं एडम स्मिथ, मिल, बर्लिन. ठीक है, और पॉजिटिव लिबर्टी के जो एडवोकेट्स हैं दीज आर ग्रीन एंड लास्की. ये मेन टू एडवोकेट्स हैं पॉजिटिव लिबर्टी के. तो विद दिस बेटा हमारा ये जो चैप्टर है ये फ्रीडम का, ये हमारा ख़त्म हो रहा है. और आई थिंक आप सबको बहुत अच्छे से ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होंगे. नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो है वो हम नेक्स्ट करेंगे टुमारो, दैट विल बी अबाउट फ्रॉम दिस सेम बुक. ओके,
पॉलिटिकल थ्योरी से इक्वालिटी का. ओके, सो विद दिस इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम्स क्वेरीज यू कैन आस्क मी एट एनी टाइम. स्टे होम, स्टे सेफ. थैंक यू.